दोस्तों, क्या आप जानते हो कि एक सिंगल आकुप्रेशर पॉइंट आपका जो ब्लॉग नोज का प्रॉब्लम है, आपका जो सर्दी का प्रॉब्लम है, खांसी का प्रॉब्लम है, बुखार का प्रॉब्लम है, आंखों से पानी आना का जो प्रॉब्लम है वो गायब कर सकता है। तो दोस्तों, आज का ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। आज इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि कैसे आप एक सिंगल आकुप्रेशर पॉइंट को यूज़ करके आपका कोई भी नाक जाम होने का प्रॉब्लम, सर्दी खांसी एलर्जी का प्रॉब्लम, गले का जो जलन है उसका प्रॉब्लम, खांसी का प्रॉब्लम, आंखों से पानी आने का प्रॉब्लम, सर का दर्द होने का प्रॉब्लम को आप गायब कर सकते हो। तो दोस्तों, जब हमारा सर्दी खांसी बुखार होता है, हम लोग कहीं भी दवाई लेते हैं, दवाई खा के वो प्रॉब्लम को कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन अगर ये दवाई आप लेते हो तो वो दवाई आपको इमीडिएट तो किसी भी प्रॉब्लम से छुटकारा दे देते हैं, लेकिन बाद में वही दवाई आपका कोई ना कोई साइड इफेक्ट होके आपका शरीर में प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो अगर आप अतिरिक्त दवाई से छुटकारा पाना चाहते हो तो आपका शरीर के अंदर ही कुछ ऐसा मैकेनिज्म है जिसको अगर आप सही तरीक़ा से जान लेंगे तो आपका किसी भी प्रॉब्लम को वो मैकेनिज्म जो ट्रिगर पॉइंट है उसे आप दबा के ठीक कर सकते हो। तो आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। जो लोग सर्दी खांसी बुखार नाक जाम एलर्जी के प्रॉब्लम में जूझ रहे हो वो जरूर ये वीडियो को अंत तक देखिए। तो दोस्तों, जिसका नाक जाम का प्रॉब्लम है, नाक स्टीप हो गया, यानी कि नाक का जो साइनस का जो कोशिकाएं है वो बढ़ के जो साइड के जो वॉल है उसके साथ सट जाता है, इसके लिए उसका सांस लेने का प्रॉब्लम होता है। किसी किसी का नाक से पानी बहते रहता है, किसी का आंखों से पानी बहते रहता है, गले का जलन, गले का खराश, सर दर्द होना, ये सब सिम्टम होता है दोस्तों। तो ये सब सिम्टम से बचने के लिए आपको एक मैं अकुप्रेशर पॉइंट बताऊंगा, जो पॉइंट को आप अगर 2 से 5 मिनट तक इलाज करेंगे तो आपका ये प्रॉब्लम एकदम गायब हो जाएंगे। तो वो पॉइंट के ढूंढने के लिए आपका जो नाक होता है, नाक का ये जो पॉइंट होता है, ये जो रेखाएं होता है उसका जो खत्म हुआ है उसका ठीक अंत भाग में ये पॉइंट होता है। ये साइड में भी एक पॉइंट होता है और ये साइड में भी एक पॉइंट होता है। तो ये पॉइंट को आपको 2 से 5 मिनट तक दबाना होंगे। तो यदि आपका कोई नाक एकदम जाम हो चुका है तो पहले आप एक पॉइंट को ऐसे करके हल्का सा प्रेशर करके दबाइए 1 से 2 मिनट तक। यस, क्लॉकवाइज 1 मिनट ऐसे करके आप राउंड करते रहिए, एंटी क्लॉकवाइज भी आप करते रहिए। तो ऐसे आप प्रेशर देंगे कि हल्का सा दर्द होंगे, ज़्यादा सा दर्द नहीं दोस्तों, हल्का सा दर्द होंगे, तब आप दबाते रहिए। तो आपका जो नाक का स्टिफनेस का जो प्रॉब्लम है, गले का जो खरों से आपका जो सर दर्द है वो देखेंगे आप हल्के होने लगेंगे दोस्तों। तो ये टेक्निक हो जाने के बाद आप थोड़ा टाइम ऐसे करके प्रेस करते रखिए दोस्तों, 1 मिनट तक प्रेस करते रखिए, फिर छोड़ दिए, फिर प्रेस करते रखिए, फिर छोड़ दीजिए, ऐसे करते कीजिए। और फिर तीसरा एक टेक्निक अप्लाई कीजिए, आप ऐसे करके पाम करते रहिए, थोड़ा टाइम पाम करते रहिए। तो एक साइड हो जाने के बाद आप दूसरी साइड को भी ऐसे करते करते पाम करते रहिए, क्लॉकवाइज घुमाइए, एंटी क्लॉकवाइज घुमाइए, प्रेस करके रखिए। ऐसे करके आप दोनों जो साइड है उसे ट्रीटमेंट दीजिए। और तीसरा एक टेक्निक मैं बताऊंगा जिसे आपको थोड़ा सा हल्का सा विजुअलाइजेशन टेक्निक अप्लाई करना पड़ेंगे दोस्तों। तो ये टेक्निक अप्लाई करने के लिए आपको ये जगह को थोड़ा सा प्रेस करके रखना होंगे और आंखों बंद करके आपको विजुलाइज करना पड़ेंगे कि आपके हाथों के अंदर से एक पावरफुल ईश्वर के ऊर्जा जनरेट हो रहा है, जो ऊर्जा आपके शरीर के अंदर जा रहा है और जहाँ जहाँ भी ब्लॉकेज है उसे क्लेंजिंग कर रहा है और ईश्वरीय ऊर्जा से भर रहा है। ये आप 1 से 2 मिनट तक करते रहिए और फिर देखिए आपका जो प्रॉब्लम है वो मैजिकली गायब होना चालू हो जाएंगे। तो दोस्तों, ये टेक्निक को आप जरूर अप्लाई करें और आपका जो भी सर्दी खांसी और नाक जाम का जो भी प्रॉब्लम है इसे आप घर बैठे ही उपचार कीजिए। तो दोस्तों, ये वीडियो को यूज़ करके अगर आपको रिजल्ट मिले तो ज़रूर वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताइएगा, क्योंकि आपके एक पॉजिटिव कमेंट मुझे इस तरह का बहुत सारा वीडियो बनाने के लिए उत्साहित करता है। तो दोस्तों, आज के लिए मैं आप सभी से विदा लेता हूँ। कल फिर नए कोई वीडियो लेके मैं आप सभी के सामने हाजिर होंगे। मैं आप सभी का दोस्त प्लस वन रीकन पावरफुल एनर्जी लिंक टीचर। नमस्कार।